तिकडे जाणं न जाणं ह्याच्यात राजकारणाचा भाग नाहीये आणि याच्यात राजकारणाचा म्हणजे स्वतःच्या म्हणजे मीच सगळं काही केलं असं कृपा करून कोणी एक खुशारखी मारू नये त्याच्यात हजारो लाखो कारसेवकांचा तिकडे तो एक लढा होता त्याच्यासाठी आडवाणीजींचं मी त्यांना खास हे करेन कारण त्यांनी ती रथयात्रा काढली नसती तर हा हम... मी ऐकलं तर माझा तो सोडा आडवाणीजी आणि मुरली मनोरजींना पण आमंत्रण नाही असं ऐकलं होतं म्हणून मला असं वाटतं की याचा राजकीय इव्हेंट होऊन आहे तो तो एक मोठ्या अस्मितेचा लढा होता, होता। आणि तो पूर्ण झाला याचा आम्हाला आनंद अरे जाऊ द्या अरे जाऊ द्या खूप लोक आहेत बोलतात तिथं क्या आपको अभी तक मिला है क्योंकि बीएचपी के आलोक कुमार का कहना है कि हमने उद्धव ठाकरे को और शरद पवार को और हम प्रकाश अम्बेडकर को न्योता भेज दिया है सुनो तो पहले, पहले स्पष्ट करना चाहता हूँ एक तो अब तक कोई न्योता आया नहीं है और दूसरी बात वहाँ आने के लिए मुझे न्योते की जरूरत ही नहीं है क्योंकि राम लल्ला सभी का है मेरी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है विनती है कि राम मंदिर का लोकार्पण जो होने जा रहा है उसका पॉलिटिकल इवेंट ना हो वो किसी एक की बात नहीं है रामलला किसी एक की प्रॉपर्टी या एक पार्टी की प्रॉपर्टी नहीं है वो लाखों करोड़ों जितने सारे राम भक्त है उनके एक आस्था और श्रद्धा का स्थान है उसके ऊपर आप आपकी राजनीति मत करो क्योंकि ये जो फैसला दिया है किया है वो सुप्रीम कोर्ट ने दिया है सरकार ने नहीं किया बाबरी गिराने का जो काम किया वो तो लोग तो अब कुछ रहे नहीं बाकी काफी थोड़े लोग रहेंगे कुछ लोग अपने स्कूल की पिकनिक के लिए शायद गए होंगे उस उम्र के थे वो लेकिन आ, सारे लोगों का सहयोग इसमें है और इसलिए मेरा मानना है कि राम मंदिर का निर्माण हमारे लिए गर्व की बात है खुशी की बात है और जब भी मेरे मन में आएगा मैं जरूर जाऊंगा मुझे, को मुझे कोई सुनो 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 एक मिनट मुझे कोई न्योती की जरूरत ही नहीं है जब भी मेरे दिल में आए तो अभी आज जाकर मैं दर्शन ले सकता हूँ जैसे मैंने अभी अभी कहा कि मुख्यमंत्री होने के बाद भी मैं गया था और होने के पहले भी मैं गया था तो मुझे किसी की नोटी की जरूरत ही नहीं है रामलला मेरा भी है आपका भी है जो भी चाहे वहां जा सकता है जब भी चाहे जा सकता है